श्री अग्रवाल विकास महासभा गुजरात द्वारा आज वडोदरा में वार्षिक साधारण सभा आयोजितવામાં આવી હતી જેમાં સમગ્ર ગુજરાતના વિવિધ શહેર અને જિલ્લામાંથી સમાજના વિવિધ સંગઠનના પ્રમુખ મહામંત્રીઓ ઉપસ્થિત રહ્યા હતા સબકા સાથ સમાજ કા વિકાસના ઉદ્દેશ હતી શ્રી અગ્રવાલ વિકાસ મહાસભા ગુજરાત દ્વારા આજની વાર્ષિક સાધારણ સભા યોજાઈ હતી જેમાં શ્રી વિકાસ મહાસભા ગુજરાતના પ્રમુખ દિનેશ ગર્ગ મહામંત્રી સંજીવ અગ્રવાલ ખાસ ઉપસ્થિત રહ્યા હતા આ ઉપરાંત વડોદરા અમદાવાદ સુરત રાજકોટ નવસારી ગાંધીનગર આણંદ ગાંધીધામ સહિત અનેક સ્થળોથી અગ્રવાલ સમાજના અગ્રણીઓ જોડાયા હતા વાર્ષિક સાધારણ સભાની શરૂઆત શ્રી અગ્રસેન મહારાજની આરતી સાથે કરાઈ હતી ત્યારબાદ નીટ અને પીજીની પરીક્ષામાં દેશમાં સત્તરમો ગુજરાતમાં પ્રથમ નંબર લાવનાર વિકાસ મંડળ ટ્રસ્ટના પ્રમુખ શિવલાલ ગોયલનું પણ સન્માન કરવામાં આવ્યું હતું વાર્ષિક વાર્ષિક સાધારણ સભામાં ઓડિટ રિપોર્ટ મંજૂર કરાયો હતો આ ઉપરાંત સમાજના અગ્રબંધુઓ માટે રોજગાર શિક્ષણ આરોગ્ય લગ્નને લઈને મોટી જાહેરાતો કરાઈ હતી જેમાં સમાજના વિદ્યાર્થીઓને યુપીએસસી જીપીએસસી તબીબી શિક્ષણ ઉચ્ચ શિક્ષણના અભ્યાસ માટે તેમજ બે

व्यापार और पर्यटन और संसार संस्कार सिंचन इन पहलुओं को ऊपर ज्यादा ध्यान दे करके कार्यक्रम किए जा रहे हैं शिक्षा के अंदर हमने गुजरात की विभिन्न शैक्षणिक संस्थाओं के साथ में एम किए हैं जिसके माध्यम से लोगों को फ्री एजुकेशन मिल सके स्वास्थ्य सेतु के माध्यम से हम लोग डॉक्टर्स वगैरह के साथ में एम करके वहाँ पर उनको डिस्काउंटेड रेट के ऊपर अच्छी स्वास्थ्य सुविधा मिल सके उसको हम प्राधान्य देकर के आगे बढ़ रहे हैं और व्यापार सेतु के अंदर हमारा मकसद ये है कि ए टू ए बिजनेस मॉडल हम लोग यहाँ पर लेकर के आए हैं साथ में ऐसे भी एक मोबाइल ऐप जिस मोबाइल ऐप के अंदर हर फील्ड की हर सुविधा वहां पर उपलब्ध है विवाह संबंधित है व्यापार संबंधित है जॉब संबंधित है आपस में एक दूसरे को मिलने के लिए एक प्लेटफॉर्म है वहां पर और कई ज्यादा मॉड्यूल्स उसके अंदर उपलब्ध है जिसके माध्यम से हम समाज को एक प्लेटफॉर्म पर लाना चाहते हैं उस प्लेटफॉर्म के माध्यम से एक दूसरे की हम मदद करना चाहते हैं अग्रवाल विकास मंडल ट्रस्ट बरोड़ा की ओर से जो आज अहमदाबाद बरोड़ा में जो मीटिंग रखी गई है उसमें हम लोग काफी प्रस्ताव पारित कर रहे हैं कि जो भी बंधु है शिक्षा के क्षेत्र में जो कोई ऐसा बंधु है जो अपने फीस नहीं भर पाता है तो हम उनकी मदद करते हैं स्वास्थ्य के क्षेत्र में कोई ऐसा कोई जो बंधु है जिनके कोई नीप कुछ पेमेंट कर पाता है तो उनकी मदद करते हैं और हम लोग अग्रवाल तो अग्रवाल एमओ कर रहे हैं हर पैथोलॉजी वालों से हर रेडियोलॉजिस्ट से हम लोग शिक्षा के क्षेत्र में यूनिवर्सिटी इंस्टीट्यूट और कोचिंग क्लासेज उनके साथ में एमओ कर रहे हैं और अग्रवाल को किस तरीके से एक प्लेटफॉर्म मिले जो उनको एक सर्विस में भी उनको हेल्प मिल सके और बिजनेस में भी हेल्प मिल सके इस तरीके से हम आगे काम कर रहे हैं और जो कुछ कुरीतिया है अग्रवालों की उसके बारे में आज के टाइम में सबसे बड़ी जो समस्या ज्वलन समस्या है कि जो अग्रवाल के बच्चे या दूसरी जाति के बच्चे जो वो भी दूसरी जाति में भी बहुत प्रॉब्लम आ रही है वो टाइम पे शादी नहीं हो रही है जब उम्र निकल जाती है और शादी नहीं हो, तो उनके लिए हम लोग एक प्लेटफॉर्म तैयार कर रहे हैं एक तो उनके घंटा आपस में वो लोग मिलेंगे और वो उसकी शादी के लिए हम लोग प्रयास करेंगे और उसमें आगे से वो सस्टेन भी करें उसके लिए भी हम लोग बहुत प्रयास करेंगे समाचारों न सतत अपडेट टीएनएन न्यूज ने यूट्यूब पर सब्सक्राइब કરી બેલાઇકોન પ્રેસ કરો અને અમારી સાથે જોડાયેલા રહો ફેસબુક ઇન્સ્ટાગ્રામ અને ટ્વિટર ઉપર